बिरयानी की कहानी क्या है? बहुत सारे सवाल हैं, बहुत कुछ जानना चाहता हूँ। और हमारे इस बिरयानी की खोज के सफर में हमारे हम सफर बने दावत बासमती राइस। शहरों में शहर कोलकाता। हमारी बिरयानी की इस कहानी में कोलकाता एक बहुत अहम भूमिका निभाता है। The old world charm of this city takes you in a different realm altogether। नवाब वाजिद अली शाह, जिन्होंने इस शहर में बिरयानी की नींव रखी, वो भी कुछ इसी तरह यहां पहुंचे थे, यूं गंगा की लहरों से होते हुए। लेकिन आज आई एम रिलिविंग दिस मोमेंट। चलिए बात करते हैं डायरेक्ट डिसेंडेंट ऑफ वाजिद अली शाह, शहंशाह मिर्जा साहब, ग्रेट ग्रेट ग्रैंडसन ऑफ दी वाजिद अली शाह। ही लैंडेड इन कलकत्ता ऑन 13 May 1856। व्हेन ही केम टू कलकत्ता, ही केम विद अबाउट 500 पीपल। There were, you know, musicians, chefs, his family members, people from different walks of life. And the Nawabs of Awadh and Wajid Ali Shah in particular were great connoisseurs of food. Mm. The appointment of chefs was considered to be a very, very important thing. So these chefs were given a free hand to try and discover new dishes, invent new dishes, you know, try various fermentation and combination. So as a part of experiment, one of his chefs added potato to biryani. Right. And that biryani was served to Wajid Ali Shah. He tasted the biryani. He liked the taste. And he said, henceforth, whenever you cook biryani for me, it must have potatoes. अब कुछ लोग कहते हैं कि आलू इसलिए पड़ा क्योंकि वाजिद अली शाह के खजाने में कमी आ गई थी और खाने में कमी किसी को अच्छी नहीं लगती, वो आलू से पूरी की गई। खैर, आलू कैसे पड़ा, क्या फर्क पड़ता है, हमें तो मजा आलू खाने में आता है। तो चलिए जरा जाने घर की बिरयानी की कहानी, और उसके लिए हम मिलेंगे वाजिद अली शाह के एक और वंशज से, फातिमा मंजिलात से, और उसके साथ साथ रेस्टोरेंट ओनर और एंटरप्रेन्योर शुरंदो के साथ, और जी हाँ, किंग ऑफ मैजिक पीसी सरकार से भी। टेल मी, टिपिकल बंगाली होम, वहां पर बिरयानी की क्या अहमियत है? Biryani actually has become a part of Bengali family. Biryani, growing up, do you think aapne kabhi biryani aise bachpan mein, was it something that would be, you would eat at home? That time we used to go to the restaurant and we used to take biryani. On those days we used to go to biryani. Yeah. To Lucknow. Right. To Hyderabad. And now in these days, एक बंगाली घर में जाएं और हम उम्मीद करें कि बिरयानी है, तो व्हाट डू यू थिंक वुड गो इनटू दैट? ऑफ कोर्स, आई मीन इट हैज टू बी मटन, गुड क्वालिटी ऑफ मटन फर्स्ट, विदाउट आलू और पटाटो बंगाली बिरयानी इज नॉट प्रिपेयर्ड। ओके, आई थिंक द आलू, दैट जस्ट दैट होल काइंड ऑफ लाइक ऑलमोस्ट कॉम्फी, like slow cooked aloo with all the mutton juices in it. I mean, that, for me, there's nothing like that. I can't imagine biryani without it. Spices ka ek bahut acha khel hota hai. Usme gravy kam hogi, khushbuen zyada hongi. To hum khushbuon ke masale zyada use karte hain. So we have shah jeera, shah marich, which is like this, and then long, which has to be good. So these are mainly the ingredients that we do, and on top of that, of course, we have zafran. Log biryani ke liye jo khas chawal use karte hain, wo hota hai long grain, jo meri dadi yahan pe pakati thi. Aur Bengal ka effect jo aaya, तो हमने नोटिस किया कि वहाँ जो बिरयानी बन रही है वो मस्टर्ड ऑयल में बन रही है। आई हैव एक्चुअली यूज्ड मस्टर्ड इन मैरिनेटिंग द मटन व्हाइल मैरिनेटिंग विद मस्टर्ड ऑयल एंड अ लिटिल बिट ऑफ मस्टर्ड पेस्ट, आई पुट दैट एंड देन आई मेड अ बिरयानी। डू यू थिंक दैट इज इट इन टॉप थ्री फूड थिंग्स ऑफ बंगाल, वुड यू से दैट? Probably in the last 10 years, biryani has probably come to the top three. I think biryani, particularly when it comes to, like, let's say, celebration and festival, is a thing that binds a country together. And wherever you are in India, there's
there's a festive biryani of sorts. I have been to weddings where the bride and bridegroom are, you know, Bengali Hindu. I've been to Chinese weddings. I've been to Christian weddings. And believe me, the pride of the place is mutton biryani. Wow. Bengali ka identity, total India jo hai, ab ek saath dikhega ki Bengali mein. Right, correct. Ye hai symbol. That is Hindu, Musliman, sab ki jaat ka ek hi food, biryani. घर की बिरयानी के बाद अब बारी है यहाँ के दो बड़े फेमस रेस्टोरेंट की बिरयानी के बारे में जानने का, रॉयल और शिराज। भाई नाम ही काफी है। कलकत्ता की बिरयानी शिराज सर्व करता है या शिराज जो बिरयानी सर्व करता है वो कलकत्ता की बिरयानी हो? ये बहुत ही डिफिकल्ट क्वेश्चन आपने पूछा है। लेकिन जो कलकत्ता सर्व करता है वो एक्चुअली वो कलकत्ता की बिरयानी है वो। अब उसको शिराज ने उसको और अच्छे ढंग से उसको प्रेजेंट किया है। ओके। 1905 113 साल हो गए हैं बिरयानी बनाते हैं। तो उसमें क्या ऐसी बात है जो इतने सालों से चली है? बासमती ही यूज़ करते हैं। लंबा जी ज़ाफ़रान जो है हम लोग कश्मीर से मंगवाते हैं। ओके। कि बहुत सारे रेस्टोरेंट में दालचीनी यूज़ होती है वो हम लोग नहीं यूज़ करते। अच्छा। तो उससे क्या होता है थोड़ी लाइट लगती है। आप खाने के बाद भी आपको दिल चाहेगा कि दोबारा आए और खाएं। हम लोग की एक अलग रेसिपी है जो हम लोग किसी से शेयर नहीं करते। तो ये थी कलकत्ता की बिरयानी। यहाँ दो चीजें सामने आई, एक तो आलू और सरसों का तेल यानी मस्टर्ड ऑयल। हैदराबाद में कुछ अलग होता है। हैदराबाद में जो बिरयानी बनती है वो कच्ची बिरयानी होती है, यानी कि जो मीट है उसको कच्चा रखते हैं और चावल पके हुए। लेकिन कलकत्ते में मीट भी पका लेते हैं, चावल भी पकाते हैं, फिर लगता है दम, उसमें पड़ जाए आलू बने मस्टर्ड ऑयल से, तो तब जाके बनी कलकत्ते की बिरयानी। ये सफर इसी तरह से चलता रहेगा, बिरयानी के बारे में बहुत कुछ जानना है। संजीव कपूर को अभी थोड़ा सा रेस्ट चाहिए। चलिए वक्त है कलकत्ते को डुगा डुगा करने का।